हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपको ये जो वॉशिंग मशीन का बफर होता है जिसे हम बफेट बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, ये आज आपको मैं लगाने का अच्छे से अच्छा तरीका बताने वाला हूँ। तो वैसे दोस्तों बेसिकली मैंने और भी पीछे इस बफर से रिलेटेड और भी वीडियो अपलोड किए हैं, जिसके अंदर मैंने आपको पूरी मशीन खोल के भी जो है बताया है किस तरह से जो है इस बफर को लगाया जाता है, या हम ऊपर से भी बफर को लगा जा सकते हैं। जैसे मैंने और भी पीछे वीडियो अपलोड किए हैं वॉशिंग मशीन से रिलेटेड, मैंने कई बार ये वीडियो अपलोड कर चुका हूँ बफर से रिलेटेड। तो आज फिर से मैं आपको इंडिविजुअल खाली ये बफर के बारे में बताने वाला हूँ। हमारे पास ये जो बफर है दोस्तों, ये ख़राब हो चुका है। इसका निशानी क्या है, हम कैसे पता करें कि ये ख़राब हो चुका है? वैसे ये कहीं से फटा हुआ भी नहीं है, उसकी रॉड भी नहीं कटी हुई है। लेकिन दोस्तों आपको ये दोस्तों बीच में दोस्तों नज़र आ रहा होगा, यहाँ से आपको जंग टाइप हल्का हल्का नज़र आ रहा होगा। अगर इसके अंदर थोड़ा बहुत भी, अगर आपको थोड़ा बहुत भी पानी का निशान या जंग लगे तो आप उसी समय जो है बफर को चेंज कर दें। जब भी आप नई मोटर लगाएं तो बफर को जरूर नया लगाएं। ये बफर ख़राब होने के कारण दोस्तों हमारी जो मोटर है जो ख़राब हो चुकी, पूरी जंग में आ चुकी है। दोस्तों आपको नज़र आ रहा होगा हवाई मोटर जो है ये पूरी ख़राब हो चुकी है। देखिए अब हम ये नई मोटर लगाने वाले हैं। नई मोटर का वैसे मैंने पीछे वीडियो अपलोड किया हुआ है, कई सारे मशीनों में मैंने ये आपको बताया मोटर किस तरह से रिप्लेस किया जाता है। अब अभी इस वीडियो में हम जो है ये अभी सिर्फ बफर की बात करेंगे, बफर को किस तरह से लगाया जाता है। कई बार दोस्तों ये होता है बफर आप जब मार्केट से खरीद के लाते हैं और जब नया बफर लगाते हैं, कई बार जो फिटिंग नहीं होता है, जो सिर्फ जंप मारता है ऊपर से, जब भी आप उसको दबाते हैं तो सिर्फ जंप मारता है, आप उसको प्रॉपर फिटिंग नहीं कर पाते हैं। जब भी आप नया बफर लाएं दोस्तों, आप बफर की पहचान कर लें वो किस तरह का है और को उसकी थिकनेस क्या है। देखिए दोस्तों आपको बता दो, जब भी आप बफर लेने जाते हैं तो आप इस बात का ध्यान नहीं रखते होंगे कि ये जो यहाँ पर ये जो हिस्सा दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर ये जो साइज या ये जो थिकनेस आपको नजर आए दोस्तों, इस थिकनेस को अच्छे से ध्यान रखें। जब भी आप बफर लाते होंगे शायद ये, अगर इसकी मोटाई जो थोड़ी सी भी अगर बड़ी आ जाती है तो ये बफर जो हमारा अच्छे से फिटिंग नहीं हो पाता है, ठीक है दोस्तों। और अंदर ये जो खांचा बना हुआ है, रिंग जो दोस्तों बना हुआ आपको दोस्तों नजर आ रहा होगा, ये अंदर जो रिंग का जो खांचा बना हुआ है, देखिए दोस्तों, इसको भी अच्छे से देख लें और उसके हिसाब से ही आप बफर लेके आए। कई बार दोस्तों होता है ये हम ये जो है खांचा देख नहीं पाते हैं, ठीक दोस्तों, और हमें नहीं पता चल पाता है ये थिकनेस और इसकी हाइट वगैरह सेम है या नहीं है। इन बातों का खास तौर से ध्यान रखें। इसीलिए जो है हमारा बफर कई बार जो है फिटिंग होने से रह जाता है, हम अच्छे से फिटिंग नहीं कर पाते हैं। इस बात का खास तौर से ध्यान रखना है। और एक बात हो दोस्तों, जब भी इस तरह की आप रिंग जो साथ में लाते हैं तो इस रिंग के दांते भी बराबर मिला ले, और इस रिंग का जो प्लास्टिक की जो मोटाई है दोस्तों, यहाँ की ये जो मोटाई है वो भी आप जो है अच्छे से मिलान कर लें। अगर इसके अंदर भी अगर थोड़ा बहुत फ़र्क होता है तो ये बफर जो है हमारा फिटिंग नहीं हो पाता है। ये जो इसके बेसिक कारण होते हैं दोस्तों, जिस वजह से हमारा जो है बफर फिटिंग नहीं हो पाता है। और तीसरी बात दोस्तों ये बताना चाहूँगा, जब भी आप फिटिंग करें बफर को, ठीक है दोस्तों, जब भी आप फिटिंग करें तो उसको लगा करके ऊपर से इसको अच्छे से प्रेस कर दें। जैसे ही आप अच्छे से प्रेस करेंगे, अंदर से टक की या हल्की सी आपको ऐसी कुछ चक की आवाज़ आएगी, जिससे आपको लग जाएगा हाथ कि हमारा ये बफर जो अच्छे से फिटिंग हो चुका है। अब मैं आपको दोस्तों ज़्यादा समय नहीं लेता हुए अब आपको मैं जो बफर फिटिंग करना बताता हूँ। हो सकता है आप हम में से काफ़ी जो भाई इसको जो है बोरियत महसूस कर रहे होंगे, क्या बता रहा है, क्या समझा रहा है। लेकिन दोस्तों ये थ्योरी जो बातें आपको बतानी पड़ेगी, समझानी पड़ेगी, जिससे आप जो है कभी जो है गलत बफर मार्केट से ना लेकर आए और आप अच्छे से, ताकि इसको बफर को फिटिंग कर सकें। अब आई दोस्तों हम जो है आप मशीन की तरफ चलते हैं और उसको जो है बफर फिटिंग करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हम इस जगह जो है बफर लगाने वाले हैं। इस जगह हम बफर लगाने वाले हैं। बफर लगाने से पहले आपको, अगर मशीन के अंदर पूरा कोई गम वगैरह लगा हुआ है, कोई पुराना मसाला लगा हुआ है, तो आपको अच्छे से पूरा इसको जो है साफ़ कर लेना है। फिर साफ़ करने के बाद, अच्छी साफ़ सफाई करने के बाद ही आप इसको लगाएं। अन्यथा कभी कभार जो है लीक लाक की परेशानी होती है, कई बार पानी लीकेज की जो है प्रॉब्लम बनी रहती है। आपको अच्छे से साफ़ कर लेना, उसके बाद ही आपको लगाना है, ठीक है दोस्तों। अब बफर लगाने सबसे पहले हमें दोस्तों करना क्या है, हम यहाँ पर इस जगह जो है गम लगाएंगे, या कोई भी आप जो भी आप फेविबॉन्ड जो ट्यूब होती है वो आप लगा सकते हैं, जिससे मान लो 19-20 कोई बफर जो है लूज दे जाए तो उससे अच्छा पकड़ कर ले और जो है लूज ना हो। अब भाई दोस्तों मैं आपको जो है फिटिंग करना बताता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको करना क्या है, इसके ऊपर जो है गम लगा लेना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको किसी भी तरह का गम लगा लेना है। मैं इसके ऊपर गम लगा रहा हूँ। उसके बाद जो है हम इसके अंदर जो है बफर फिटिंग करेंगे।
पे आपको जो है बफर इसके अंदर जो नीचे रख लेना है। नीचे रखने के बाद दोस्तों आपको सिंपली जो है ये अपना हाथ जो है चारों तरफ से जो है बराबर दबाना है। फिर आपको दोस्तों इस तरह से जो है हिला के देख लेना है कि ये हमारा जो बफर जो है लूज ना हो, किसी तरह से कोई लूज ना रहे इसकी फिटिंग। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों अब हम जो है पीछे की तरफ चलते हैं और देखते हैं हमने जो लॉक फिटिंग किया है बराबर लॉक खांचे में फंसे हैं या नहीं फंसे हैं। तो ये देखा दोस्तों आपने हमने कितनी आसानी से जो है बफर जो है हमने हमारा नया लगा दिया। इस तरह से आप भी आसानी से किसी भी मशीन का जो है बफर आसानी से फिटिंग कर सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको अच्छी समझ में आई होगी। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।